क्या? तो क्या मायला? ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। ओए, सब ठीक ठाक? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। Don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living on the home, my city don't show me no loving. झकास चीज दिखाओ क्या? Oh my God! No, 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 no. ये क्या है? ओ भाई, ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। एक और झकास चीज दिखाओ क्या? तू पागल है क्या? नहीं। इतना सुकून। बेटे, अब बेटा मौज कर दी। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। ये क्या है? ये बाबूराव का स्टाइल है।
खत्म, बाय बाय। क्या मायला? क्या बात है? ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। तुम पागल है क्या? तुम पागल है क्या? माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। एक्सक्यूज मी मैम, यहाँ पे वॉशरूम किस साइड है? चड्डी पहन के फूल खिलाए। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। अबे साले, It's real. oh no!
गजब टुकी बाज आदमी, जलवा है हमारा। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। दिखाओ क्या? तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। मजा आया। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। बड़ा हरामी हो बेटा। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। ट्यून चेंज है मामा। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। थैंक यू फॉर बीइंग हियर। बहुत बहुत धन्यवाद।